વડોદરા શહેર પોલીસ દ્વારા લોક દરબારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું વ્યાજખોરીનો આતંક ડામવા વડોદરા શહેર પોલીસ દ્વારા દરબારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું વારંવાર વ્યાજખોરીના કિસ્સાઓ સામે આવે છે ત્યારે આજે લોક દરબારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું ब्रांचर ने विनंती करी इसलिए श्री शैलेंद्र शर्मा सर चीफ मैनेजर मंडले राव श्री पुदर्श जी जाडे सर श्री शर्मा सर को फूल से स्वागत करते हैं सेमिनार उपस्थित सीनियर अधिकारी के श्री

द्वारा ड्रामाइंग मैनेटना क्रिसियोनल मैनेजर श्री नेत्रमणि सर ने जो रिक्वेस्ट करीस के प्रसंग में अनुरोध होता है ऋण लैंग्वेज में लाभات ने समझाने के बताया लोन मिलेगा तथा ब्याज पूरी की 5 सालों उतना वाकई में 3% श्री नेत्रमणि थैंक यू सर

शायद मेरे बात से कुछ आदमी सहमत हो कि कल से जो रहने वाले हैं बैंक के ग्राहक वो आप सभी कह रहे हैं ग्रामीण तो बैंक की तरफ से और बैंक ऑफ बड़ोदा के तरफ से स्वागत करता हूँ ये मेरा इस शहर में आप लोगों के साथ पांचवा इंटरेक्शन है कुछ लोगों के साथ हुआ होगा तुम जो उम्मीद है की शायद आप ज्यादातर आपको तो मिले लोग ही होंगे बेसिकली मैं हिंदी भाषी क्षेत्र से हूँ यहाँ का रहने वाला हूँ तो हिंदी में बोलना सरल है मेरे लिए आसान है अंग्रेजी गुजराती समझ लेता हूँ मराठी भी समझ लेता हूँ पंजाबी भी समझ लेता हूँ समझने में कोई दिक्कत नहीं है तो आप से किसी को कुछ पूछना भी हो मेरे निर्वक्तव्य तो आप सीधे सीधे सवाल मुझे पूछ सकते हैं गुजराती में भी और हिंदी में भी हालांकि मैं हिंदी को प्रेफर करता हूँ क्योंकि मुझे आसानी होती है बोलने में और समझने में मैं कहीं से भी शुरू करूंगा तो वो बैंकिंग ही होगा और जहां भी मैं अंत करूंगा वो बैंकिंग ही होगा क्योंकि 25 साल के सर्विस में मैंने सिर्फ बैंक को जाना समझा हालांकि मैं साइंस ग्रेजुएट हूँ बहुत सारे केमिकल रिएक्शन मैंने किए हैं अपने कॉलेज पीरियड में केमिस्ट्री से पढ़ाई करी थोड़े दिन एक प्राइवेट जॉब भी हमने किया किसी केमिकल इंडस्ट्री में लेकिन नसीब को जहां जहाँ ले जाना होता है वहीं लेके आता है तो आज मैं आपको के सामने फाइनेंस पर बात कर मैं कल एक अखबार पढ़ रहा था हालांकि हमारे ऑफिस में कम्पल्सरी है लोकल लैंग्वेज के पेपर आना हिंदी अंग्रेजी तो उसमें एक छोटा सा मैंने आर्टिकल भी पढ़ा जिसमें अपने ही शहर में किसी जो व्यवसायी थे फल व्यवसायी उन्होंने कुछ इंसिडेंट हुआ उनके साथ तो मैंने मेरे जो मित्र हैं मेरे जो कॉलीग हैं जो मेरे साथ काम करते हैं तो मैंने पूछा बुला के कि गुजरात में भी ये होता है मतलब मेरा एक थॉट ये था कि ये सब चीजें तो मैं बचपन से ही बिहार में देखता आया था गरीबी थोड़ी ज्यादा थी सेलरिंग होती है साहूकारों के चंगुल में फंसे बैठे हैं मतलब दो ही तरह के लोग हैं एक जो है बिहार में सूरते हैं दूसरा जो बिहार देता है बीच का तो आदमी आप यहाँ तो कैसे है सूर पे लगा देगा पैसे नहीं है तो सो उठा लेगा दो तो ही लोग मिलेंगे आपको चाहे बस में ट्रेन में रोड पे कहीं भी तो मैं मुझे गुजरात के बारे में आइडिया नहीं था क्योंकि यहाँ चारों तरफ इंडस्ट्री इंडस्ट्री है आप माजलपुर की तरफ जाओ आप सोपड़ा की तरफ जाओ मतलब कहीं भी जाओ और ये सिर्फ गुजरात नहीं मतलब मैं बड़ौदा की बात नहीं करूंगा मैं ग्रामीण करूं। पास पांच डिस्ट्रिक्ट है छोटा उदयपुर है अभी मैं डी साहब से भी वहां मिलकर आया मेरे पास राजपिपला है आनंद है खेड़ा है बड़ौदा तो है ही मैं यहाँ बैठता ही तो इतना लंबा डेढ़ सौ किलोमीटर का टेरिटरी है और ग्रामीण बैंक का एक लक्ष्य ही है कि तक रीच करना, मतलब उनको और इतना सलीके से सजा हुआ बाजार मतलब यदि आपको फिश मार्केट जाना है तो ऐसे रेहड़ी पटरी पर नहीं मिलेगा सड़क के किनारे स्पेशलाइज मार्केट है आपको सब्जी मंडी में जाना है तो ऐसे नहीं है कि कहीं भी स्पेस है वहां सड़क पे लगा ली वो लगा ली वो ये प्रॉब्लम नहीं है ना मतलब मतलब ये जो सुविधाएं कहती थी उसको प्रॉब्लम के तौर तो पर इसलिए कि आप कहीं भी दुकान नहीं लगा सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको उस जो बनिया है जो आपका शोषण करता है जिसकी वजह से आप शिकार होते हैं और एक लास्ट डिसीजन मतलब आप उसको कह दीजिए कि अपनी जान माल की क्षति करना या अपनी इज्जत उससे भी बड़ी चीज होती है जिंदगी के बाद तो आपको कुछ फील नहीं होगा लेकिन इज्जत जाएगी तो बहुत बड़ी फीलिंग होती है तो उसके लिए क्या होता है कि आपको बैंक का सहारा लेना पड़ेगा चाहे हमारे जैसे छोटे ग्रामीण बैंक का लीजिए या हमारे जैसे मित्र है बैंक ऑफ बड़ौदा इनकी आप शाखा में जाकर उनकी मदद लीजिए ये बैंक ऑफ बड़ौदा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे तो एडीएम नहीं आए हैं ये भी आपको बहुत सारे टिप्स देंगे बट मैं आपको चार पांच चीजें नर्ट से बताता हूँ मैं आपको प्रोडक्ट समझाने नहीं आया पहली बात तो एकदम गांधबा है कि ये होता है पीएम स्वनिधि ये होता है पीएम विश्वकर्मा, ये ये होता है ये होता है के पी ये होता है प्रधानमंत्री बहुमूल्य समय छोड़ के बीच में आए हैं तो इतना मैं टाइम वैसे भी नहीं लूंगा समझाने नहीं है। मैं तो सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ आप आड़ती से कैसे बचेगा बैंक आपको कभी भी लोन नहीं देता अंग्रेजी में आप लोग कंजम्शन लोन को बहुत अच्छे से जानते हैं चारों तरफ तो पेपर पे चिपका हुआ है पर्सनल लोन चाहिए मेरे पास आ जाओ हर जगह लिखा है पर्सनल लोन तो पर्सनल लोन सबको देता है, तो आप यहां नहीं होते इट मीन आपके पास अपना एक सोर्स ऑफ इनकम होगा तो बैंक आपको पर्सनल लोन देगा जितने लोग आप लोग तो बैठे हैं मैं गारंटी कहता हूं 80 परसेंट के पास कहावत है because bank hai, कहा जब हम ज्वाइन करते हैं तभी समझाया जाता है, है. Bank deals in paper, not in goods. आप बोलो कि सर दुकान में एक लाख रुपए का सामान है मतलब कागज दिखाओ आप बोलोगे कागज कैसे दिखाओ आगे देख लो ना कागज में दिखाओ ना एक लाख का हमने खरीदा कंपनी से ये बिल है ये जीएसटी है पोर्टल पे जाऊंगा देखूंगा इस बिल का जीएसटी फिल किया हुआ है हाँ भाई तेरा सही एक लाख है अब वहां दुकान तो में एक लाख है कि नहीं पता नहीं मेरे पास फाइल में एक लाख का तो माल है पड़ा हुआ हो सकता है बोर्ड कितने बड़े गोदाम में भरा हुआ हो सकता है पचास लाख का सामान हो बिले भर का नहीं तो हमारे लिए जीरो तो सबसे पहले पेपर प्रिपेयर करना सीखिए जो भी काम आप करते हैं उसको ब्लैक एंड व्हाइट में ले आइए सरकार की नजर में ले आइए इतनी सुविधाएं गवर्नमेंट ने आपको दी है आप लोग सबके पास स्मार्टफोन होगा किसी के पास बेसिक फोन हो तो हाथ उठा दो भाई अभी तो उठा दो मैं उसको अलग से क्लास दूंगा बाहर बेसिक बेसिक फोन थो उठा थो और बेसिक फोन फोन तो बटन वाला को बोलते हैं जिसमें आप अपनी फोटो नहीं सकते, सेल्फी नहीं कर सकते, एक हाथ नहीं उठा अब बाद में मत उठाना साहब मेरे पास था आपके पास बेसिक फोन है चलो आपके लिए अलग से सुविधा है एक लाइन में आप डी आई सी ऑफिस विजिट करना बाकी लोग तो यही काम कर लेंगे इनका समाधान गया

वो आपके नाम की पर्ची दाखिल कर देगा पर्ची कर देगा। तो आप उनके पास जाना बाकी सब लोगों के पास आपके फोन पे एप्लीकेशन अवेलेबल है और इसको बैंक रियल टाइम बेसिस पे ट्रैक करती है रियल टाइम बेसिस पे यदि आपने आज अप्लाई किया तो आपकी केवाईसी आप ओटीपी वेरीफाई होता है आपका आधार आया आपने ओटीपी दिया कंप्यूटर मान लेगा यही आपके इसी का आधार है भले ही आपके फादर का नाम हो उनका फोन आपके पास है आपने दे दिया लेकिन बैंक कभी आपको नहीं पूछेगा आपके फादर को पूछेगा यह ध्यान रखना इसीलिए ऑलवेज पे ध्यान दीजिए जब आप फिल करते हैं उसी समय आपकी सिविल जनरेट हो जाती है कस्टमर इंफॉर्मेशन ब्यूरो लिमिटेड होता है वो जो है जैसे जनरेट करता है बैंक वाला आपका आईडी बाद में देखता है पहले देखता है इसका हिस्ट्री तो देखो 2002 से सिविल पे काम हो रहा है नॉर्मली 2010 के बाद दो तो हजार दस के पास वरिष्ठ पुलिस अधिकारी અને ઉદ્યોગ શેના વિદ્યા જિલ્લા વિસ્તારમાંથી આવેલા નાગરિક મિત્રો આજે અત્યાર સુધી બેંક અધિકારી શ્રી દ્વારા ગ્રામીણ બેંક નેશનલાઈઝ બેંક દ્વારા પ્રેરક પ્રકારનું બોડના આપવામાં આવે છે અને આના વિવrado અને પ્રસીજર શું રહેશે તે અંગે વિસ્તૃત જાણકારી અમને આપી છે ઓડા બધા જાણીએ છીએ કે દરેક નાગરિકને જીવનમાં નાનાકીય સગવડતાઓ જે રૂપડે છે જનતિ માનીને પ્રતિસદી કેટલા પ્રવૃત્તિઓ ચલાવ હોય નાનાકીય સગવડોઓ પર આપણે ચલાવી શકે કોઈને શિક્ષણ માટે કોઈને ખેતી સંબંધિત એક્ટિવિટીઝ માટે કોઈને મકાન બાંધવા માટે કોઈને વાહન ત્રીજો માટે કોઈને શોપ કે દુકાન ચલાવવા માટે કોઈને એન્ટરપ્રિનેરશિપ કરીને ઇન્ડસ્ટ્રી ચલાવવા માટે તો નાના નાના માણસો થી માંડીને જે આપણે કહી દઈએ એસ્ટાબ્લિશ આંતરપ્રિનરશીપ જે ચલાવવા સુધીના ઉદ્યમ ચલાવવા સુધીના દરેક વ્યક્તિને નાણાકીય સુવિધાઓ જોઈએ એટલે જ આપણે ફોર્મલ સેક્ટર કહીએ આખા નાણાકીય વ્યવસ્થામાં બેન્કિંગ વ્યવસ્થા અતિ મહત્વનું બની છે આજની તારીખે અને તમે બધા જાણો છો કે રાષ્ટ્રીયકૃત બેન્કો પણ કાર્યરત છે

નાગરિકોને નાણાકીય જરૂરિયાતો પડે છે કેટલાક લોકો તો બેંક ને કોમન ફિનાન્સીયલ મદદથી સહારા મેળવીને લોન મેળવતા હોય છે પરંતુ કેટલાક લોકો ગોલ્ડ સિલ્વર એના ઓર્નામેન્ટ્સ વગેરે પણ ગિરવી મૂકીને આપણા જે લો મની લેન્ડર્સ પાસે ટી ફંડ્સ જો મેળવતા હોય છે તો આવા એક પ્રવૃત્તિ લાંબા સમયથી આપણા સમાજમાં ચાલી રહી છે ફોર્મલ સિસ્ટમથી બહાર રહીને આ એક ઇન્ફોર્મલ વ્યવસ્થાને વ્યવસ્થા ઉપર વિશ્વાસ રાખીને કેટલાક લોકો લોન મેળવતા હોય છે પરંતુ

इंसिडेंट में इन्वॉल्व था था तो हवाई लिमिट्स ने डील करो माटे वर्ष 2020 में अपने जे असामाजिक प्रवृत्ति नियंत्रण लाओ माटे ना अपना खास अधिनियम छे गुजरात पासा एक्ट 1950 के आमा सुधारो लागी ने अपने मनी लेंडिंग ऑफेंडर के लिए सेपरेट कैटेगरी पण उभा करी साइबर अपराधो वधिया तो अपना साइबर ऑफेंडर नु उमेरो करी एज रीते ले मनी लेंडिंग

તો કો આવાエレમેન્ટ પાસે તીલું મેલેવે છે કેટલા કારણે સર અને એમના ક્ષોષિત થઈને આત્મહત્યા સુવિના કેટલા કિસાવો ના ખામ પર આવે છે જે રીતે બેંક અધિકારી શ્રી કીધું ભારત સરકારે ગુજરાત સરકારના પ્રયાસ છે આ લોન પ્રોડક્ટ કેટલા પ્રકારના એમના ધરાંગણી લઈ જવા માટેનું આયોજન ہوا છે તા આજે ટેકનોલોજીના મહત્તમ ઉપયોગથી મોબાઈલ બેન્કિંગના માધ્યમથી લોકોને પારદર્શક સ્પીડી અને ગુણવત્તાવાળી સેવાઓ તમને પૂરી પાડવા માટે વ્યવસ્થા હોવા છતાં આમાંથી બહાર રહીને લોકો ઉપયોગ કરતા હોય છે અને મને પાસેથી લોન મેળવતા

नेशनल एज बैंक कोऑपरेटिव बैंक्स कमर्शियल शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन फॉर आपसे ये सभी कयो प्रकारના લોન પ્રોડક્ટ વિશે સચોટલી માહિતી સાથે સાથે જે પોટેન્શિયલ જે ક્રિમિનલ અને એન્ટી સોશિયલエレमेंट्सને શૂટન્ટ બવા બેટા છે એવકામને એમને અપના આઈડેન્ટિફાઈ કરને કે રીતે ને ટાર્ગેટ કરો આજે તમારા સમક્ષ આપણે જોવા માંગીએ છીએ આ પ્રકારના કાર્યક્રમ આપણે એટલા બધા સ્પેશિયલ ડ્રાઈવ પ્રયાસો હોવા છતાં કોઈ એવા કિસ્સો બનતો હોય તો આપણે લાગ્યું કે ફરીથી એક વખત સમગ્ર શહેરના નાગરિકો ના ધ્યાન ધોરીએ

आज के तरीके परitie अपने यानी एक अह उन मन लेंडर्स के खिलाफ कार्रवाई अपने तरीके से किए थे कि इनके जनजागृति सभाओं का आयोजन करी छे 2 दिवस रुकवाने के नंबर एक आ सभा आप प्रकार कार्यक्रम तो एक प्रोएक्टिव लोगों सुधी પહોંચવાનો प्रयास है और आज 300 400 लोगों बैठक से कार्यक्रम